फ्रेंड्स, ये पंपकिन की बेल है जिसे कुछ दिन पहले मैंने सीड से ग्रो किया था और अच्छी खासी लेंथ होने के साथ इसमें अभी आ रहे हैं अच्छे अच्छे फूल और हेल्दी फूल आने के साथ ही इसमें आएंगी बहुत सी सब्जियां। तो दोस्तों, जैसे अप्रैल का मिड चल रहा है, अब भी आप अपने गार्डन में सब्जी लगाना चाहते हैं तो भिंडी, करेला, टिंडा, खीरा, शिमला मिर्च, हरी मिर्च जैसी सब्जियां आप अपने गार्डन में सीड से ग्रो कर सकते हैं। अच्छी खासी उनकी ग्रोथ इस टाइम हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब